सुप्रभात बच्चों। यहाँ देखो पशुओं के नाम और उनकी बोलियां। आज हम पशुओं के नाम सीखेंगे और वो कैसे बोलते हैं वो हम सीखेंगे। हाथी। हाथी क्या करता है बेटा? चिंघाड़ना। हाथी चिंघाड़ता है। कुत्ता भौंकना। कुत्ता क्या करता है बेटा? भौंकता है। गाय रंभाना। गाय क्या करती है? रंभाती है। घोड़ा हिनहिनाना। घोड़ा क्या करता है? हिनहिनाता है। शेर दहाड़ता है। शेर दहाड़ना। बकरी मिमियाना। बकरी क्या करती है? मिमियाती है। बिल्ली म्याऊं म्याऊं। बिल्ली क्या करता है? म्याऊं म्याऊं। गधा रेंगता है। ढैचू ढैचू। ऊंट बलबलाता है। ऊंट क्या करता है? बलबलाता है। ये पशुएं हैं, पशुओं के नाम हैं और ये इनकी बोलियां हैं। ठीक है बेटा।